दिवाली आने वाली है और इस मौके पर भारत के ज्यादातर लोग नई चीजों की खरीदारी करते हैं। अगर आप इस दिवाली पर अपने घर के लिए एक नया वॉशिंग मशीन लेने की सोच रहे हैं तो यह आर्टिकल आपके काफी काम आ सकता है। इसमें हमने 15,000 रुपए से कम में मिलने वाले कुछ बेहतरीन वॉशिंग मशीन के बारे में बताया है, जिन पर दिवाली सेल के ऑफर्स भी मिल रहे हैं। आइए हम आपको इन प्रोडक्ट्स के बारे में बताते हैं। LG का यह वॉशिंग मशीन आपके लिए एक बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। इसकी क्षमता 8.5 किलोग्राम की है। यह सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। 5 स्टार रेटिंग वाले इस वॉशिंग मशीन में 1300 RPM की अधिकतम स्पीड है।